जिस घर में बेटी नहीं होती वहाँ कौन सी कमी रहती है, आइए जानते हैं। लेकिन उससे पहले माता लक्ष्मी से प्रार्थना है कि जो भी व्यक्ति इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करे उसकी हर मनोकामना अगले 1 महीने में पूरी हो जाए। बेटी को घर में लक्ष्मी के समान माना गया है। ऐसा कहा जाता है कि जिस घर में बेटी नहीं होती उस घर में अक्सर पैसों की तंगी बनी रहती है। बेटी के घर में आने से रुपया पैसा बढ़ता है और समृद्धि आती है। बेटी के कदम घर में सुख शांति और खुशहाली लेकर आते हैं। इसलिए जिस घर में बेटी नहीं होती वह घर धन और सुख की कमी जैसा महसूस करता है। बेटी को घर का आशीर्वाद माने और उसका